अगर आपकी छाती पे बलगम जमा हुआ है, आपको बराबर खांसी बनी हुई है और लाख कोशिश करने पर भी आपका ये बलगम नहीं निकल रहा है, आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो आप 5 ग्राम मुलेठी ले लीजिए और 2 कप पानी ले लीजिए। इनको उबालिए। जब पानी 1 कप बच जाए, जलने के बाद आधा बचे, तो इस पानी को आप सुबह शाम सेवन करें। इस पानी से आपके छाती पे जो जमा हुआ बलगम होगा वो बाहर निकल जाएगा और आपको खांसी से भी आराम मिल जाएगा। ये उपाय बहुत ही ज्यादा कारगर है। सर्दी जुकाम में आप इसका इस्तेमाल जरूर करें, आपको बहुत फायदा होगा।